सबों के सबी सदस्यों को चश्य कुश्वा का प्यार भरा नमस्कार आज मेरी साथ से कविता का शीष्यक है पीबी या हलवाई सुनरी सखी सहेली होई एक अजब कहानी कल एक लड़के को देखने की आई बारी मामा ने था रिस्ता भिजवाया बोला सरकारी टीचर हूँ लाया बोले बड़ा अच्छा परिवार है लालच का नानामों निशान है घर आने को जब खबर हुई मुझको लाग नसियते मिली घर आने को जब खबर हुई, मुझको लाग नसीहते मिली, आखे नीचे ही रखे रहना, मुझे कुछ भी ना कहना जब भी पोछे कोई सवाल, धीरे से बस देदा जवाब, हौले से भर सिर को हिलाना, हर बात में हां में हां मिलाना आखिर आ गई वो घड़ी, सामने मैं थी उसके खड़ी, सारी नसीहते याद थी, इसलिए बस चुपचाप थी चुपके से देखा लड़के को, मुझको ही वो घूर रहा था, बंदर जैसा चेहरा उसका लड़ू मुमे ठूस रहा था मैंने बोला, क्यों रहे हो घूर, बोला बहन जी न हो मगरूर, आपको नहीं मैं देख रहा, तिरची नज़रों का है कुसूर है कैसा है ये बंदा निराला, मुझको बहन जी बना डाला, मुझको अचरज में देखके उसके बापा ने कह डाला मेरा बेटा है बड़ा सयाना मेरा बेटा है बड़ा सयाना इसकी नौकरी का है बवाला कहते वहां सभी को बहन जी इसलिए इसने ये कह डाला ना इसके शब्दों पे जाओ मन में थोड़ा जांक के आओ दिल का है ये बड़ा दिवाना थोड़ा आशिक मिजाज पुराना दिल का है ये बड़ा दिवाना थोड़ा आशिक मिजाज पुराना तब तक मेरी मम्मी आई चाट में चाट पकोड़ी लाई तब तक मेरी मम्मी आई साथ में चाट पकोड़ी लाई बोली बिटिया में ने बनाई बोले मेरी बिटिया ने बनाई है बिलकुल अनपूना माई खाने को ऐसे वो घूर रहा था जैसे वरसों से भूखा पड़ा था पापा बोले बेटा खाओ बिलकुल भी तुम ना शर्माओ अपा बोलें बेटा खाओ बिलकुल भी तुम ना शर्माओ वो बोला वो बोला मैंने ही शर्मा रहा इतनी सेवा देख के थोड़ा इतरा रहा सोच रहा पहले क्या खाओं या बांद के सभी घर ले जाओं उसकी मम्मी हस्ती बोली बेटे की मजा की आदत है भोली बेटा मेरा खाने का है शोखी बेटी आपकी पड़ी नमकीन उसकी बहने शर्माती बोली भाई ने मेरे भावी पसंद कर ली लाओ मुखो मीठा कराओ शादी की तारीक निकलवाओ लड़का बोला बस एक शर्त है दहेज निभाने का भी फर्ज है दहेज में करना एक वादा है मुझको नए नए पकवान खिलाना है खाने का बर्बस में भूका हूँ किसी की फिरना सुनता हूँ अगर वादा निभा पाएगी तभी ये शादी मुकमल हो पाएगी शादी की ये शर्त अनोकी सुनकर गुसा मुझमे ठानी शर्म लाजका गहना छोड उट खड़ी में बर्बस भूटी चल उठ यहां से भाग ही जाना फिर ना कभी शकल दिखाना बीबी की तुझे नहीं जरूर ले आओ जो पेट करे पूरत मन में सोचा कैसा ये जमाना बीबी नहीं हलवाई कचाना ऐसे पेटू से तो शादी न करोंगे जिन्दगी बढ़ चाहे कुमारी रहोंगी जिन्दगी भर चाहे कुमारी रहोंगी धन्यवाद